हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर वसीम अजीज़ी। आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। कोविड-19 के वेरिएंट ओमिक्रॉन के बारे में वर्सेस कॉमन कोल्ड के बारे में, क्योंकि दोनों ही बीमारी ओमिक्रॉन और कॉमन कोल्ड के जो लक्षण हैं वो लगभग लगभग सेम है। दोनों में डिफ्रेंशिएट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है कि कॉमन कोल्ड हुआ है या फिर ओमिक्रॉन हुआ है, लेकिन डिफरेंशिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ओमिक्रॉन का जो ट्रीटमेंट है और जो केयर है वो थोड़ी सी अलग है कॉमन कोल्ड से। इसकी वजह से जो है डिफरेंशिएट करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। कॉमन कोल्ड के लक्षण के बारे में आप लोगों में से ज़्यादातर लोग जानते ही होंगे क्योंकि कॉमन कोल्ड लगभग हर किसी को हुआ है। ये एक ऐसी बीमारी है जो बराबर किसी न किसी को होती रहती है। किसी को जो है जल्दी जल्दी होती है, किसी को थोड़ी देर से होती है। यानी कि किसी को जो है 6 महीने में कॉमन कोल्ड ज़रूर होता है, किसी को हर साल होता है, किसी को 2 साल में एक बार भी होता है। तो इसके जो लक्षण हैं उससे जो है कई लोग जो है बहुत अच्छे से जानकार हों, लेकिन ओमिक्रॉन के भी लक्षण सेम ही देखने को मिल रहे हैं तो थोड़ा सा डिफरेंशिएट करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन कुछ खास बातें हैं जो ओमिक्रॉन को अलग करती हैं कॉमन कोल्ड से। तो कॉमन कोल्ड और ओमिक्रॉन में जो लक्षण देखने को मिल रहे हैं उसमें जो है सबसे पहले स्नीजिंग यानी कि छींकें आती हैं और गले में जो है खराश होती है जिसको सोर थ्रोट कहते हैं, और खांसी भी होती है। इसके अलावा जो है बदन में दर्द होता है, थकावट सी महसूस होती है। ये सारे लक्षण जो है कॉमन कोल्ड और ओमिक्रॉन में देखने को मिल रहे हैं। तो कैसे हम डिफ्रेंशिएट करेंगे कि ये कॉमन कोल्ड के लक्षण हैं या फिर ओमिक्रॉन के लक्षण हैं? क्योंकि कॉमन कोल्ड में दोस्तों आपको पहले से ही फील होने लगता है कि हमें कॉमन कोल्ड होने वाला है। जब कभी भी आपको कॉमन कोल्ड होता है तो उसमें आपको ऐसी फीलिंग आती है कि हमें कॉमन कोल्ड होने वाला है, क्योंकि उसमें जो सबसे पहले आपको जो छींकें आती हैं, उसके बाद जो है आपकी नाक बहने लगती है यानी कि रनिंग नोज़ जिसको हम कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है शुरुआत में कॉमन कोल्ड में देखने को मिलती हैं। इसके बाद जो है आपको थोड़ी सी खांसी हो सकती है और आंखों से थोड़ा सा पानी आने लगता है और आंखें हल्की हल्की सी लाल सी भी दिखने लगती हैं। थकावट इसमें जो है बहुत कम होती है, इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि आपको जो है लेटने की ज़रूरत पड़े। हाँ, आपको बैठने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये जो है कॉमन कोल्ड के जो है खासियत होती है कॉमन कोल्ड के अंदर। लेकिन ओमिक्रॉन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ओमिक्रॉन में जब भी आपको ओमिक्रॉन का वायरस अटैक करता है तो इसमें जो है सबसे पहले आपको शिवरिंग होती है यानी कि आपको कपकपाहट होती है। इसके साथ साथ जो है आपको बहुत ज़्यादा सर्दी लगती है और बॉडी में जो है तेज़ दर्द भी होता है। तो ये जो शुरुआती लक्षण जो है ओमिक्रॉन में देखने को मिलते हैं। इसके बाद जो है आवाज़ में भारीपन होता है, गले में जो है खराशें पैदा होती हैं, फिर उसके बाद खांसी होती है। लेकिन कॉमन कोल्ड में ऐसा नहीं होता है। कॉमन कोल्ड में जो है पहले छींकें आती हैं और नाक से पानी बहने लगता है, जो कि डिफ्रेंशिएट करता है कॉमन कोल्ड और ओमिक्रॉन के बारे में। तो ये सारी बातें जो हैं अलग करती हैं ओमिक्रॉन को कॉमन कोल्ड से। इसके अलावा दोस्तों जो है ओमिक्रॉन के बारे में जो ख़ास चीज़ है उसमें ये भी हो सकता है कि आपको नोज़िया यानी कि जी भी मचलाए और उल्टी भी आ जाए। तो नोज़िया वोमिटिंग जो है ये सिर्फ जो है आपको ओमिक्रॉन में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा जो है बॉडी पे अगर रैशेस देखने को मिलते हैं तो ये भी ओमिक्रॉन में ही देखने को मिलते हैं, जनरली जो है कॉमन कोल्ड में देखने को नहीं मिलते हैं। तो इन चीज़ों से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि आपको कॉमन कोल्ड है या फिर ओमिक्रॉन है। तो इसी की बेस पे जो है इसका ट्रीटमेंट किया जाता है, इसकी केयर की जाती है। तो इससे जो है आप पता लगा सकते हैं कि आपको ओमिक्रॉन है या फिर कॉमन कोल्ड है। तो अब आप समझ गए होंगे कि कौन से लक्षण ओमिक्रॉन में देखने को मिल रहे हैं और कौन से लक्षण जो है कॉमन कोल्ड में देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा जो है अगर आप फिर भी कंफर्म करना चाहते हैं तो एक कोविड का टेस्ट करा सकते हैं, जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि ये ओमिक्रॉन है या फिर कॉमन कोल्ड है। दोनों ही बातों में आपको कुछ चीज़ों का खास ख्याल रखना है। कोई भी कंडीशन हो, चाहे फिर कॉमन कोल्ड की कंडीशन हो या फिर ओमिक्रॉन की कंडीशन हो, शुरुआत में जो है आपको मास्क का उपयोग ज़रूर करना है और अपने आप को आइसोलेट कर लेना है तब तक जब तक कि आप डिफ्रेंशिएट ना कर पाएँ कि कॉमन कोल्ड है या फिर ओमिक्रॉन है। अगर ओमिक्रॉन है तो इसका ट्रीटमेंट जो है बहुत अच्छे से लें और बहुत अच्छी डाइट का भी उपयोग करें और इम्यूनिटी का ख़ास ख्याल रखें। इम्यूनिटी बढ़ाने वाले जो फूड हैं या फिर दवाई हैं उनका इस्तेमाल करें।
और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और ऐसे ही हेल्दी और ब्यूटी टिप्स जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।